आई लव यू माई वाइफ। आई लव यू माई वाइफ चौदह बता रहे एक है घूसा में तुम्हें बड़बड़ा के पिरान निकल जाइए बड़बड़ा जाइए अब एक है घूसा में चलत फिरत तुम वाइफ बना रहे हो काहे चौदह एक घूसा बैठी है तो बड़बड़ाने घूमियो दोबारा तुम्हें आई लव यू बोलने की जरूरत नहीं पड़ी है। काहे के बड़बड़ाओ चाह रहे हो आराम में रहो खाओ पियो काहे के चक्कर में पड़े हो न बता रहे बड़बड़ाने फिर अम्मा के कनिया में गिर जाओ एक कैदा में वाइफ बन जाइए दोबारा तो अपनी शकल देख ले और नेक अपनी उम्र को लिहाज कर ले एक है बाद में आई लव यू बोला ना बड़बड़ाने फिर जगह दुनिया की कहाँ दुबई जा।